शरीर में कोई ऑपरेशन तो नहीं है आपका? सही है। दोनों हाथ यहाँ रखें, आगे घुसे जवान के आगे पीछे, शरीर एकदम लूज छोड़ना। शरीर जितना हो सके उतना लूज छोड़ देना, एकदम रिलैक्स हो लेना। शरीर जितना हो सके उतना लूज रखना। शरीर जितना हो सके उतना लूज रखना। हाथ वगैरह में तो कोई दर्द वगैरह नहीं आता? हाथ में तो कोई दर्द वगैरह नहीं रहता? अच्छा, यहाँ पे रहता है। यहाँ बीच सेंटर में रहता है दर्द वगैरह कुछ? ये यहाँ से ये से रहता था। ठीक ठीक। और दोनों पैरों में, ये पीछे की साइड में आता था? ये पूरा बारोबार जाता था। आपको जो मेन प्रॉब्लम हो रही है ना, वो जो यहाँ पे हो रही है, जो L4 की हड्डी रहती है, L5 की और S1 की, यह जो बीच की हड्डी रहती है ना, वहाँ से गद्दी फट जाती है ना उसकी। जैसे ये हड्डी होगी, ऊपर की हड्डी, नीचे की हड्डी होगी, बीच में हल्का सा जैसे गैप रहता है, वहाँ से नस वगैरह निकलती है। ठीक है, वहाँ का जो गैप कम हो जाता है ना, जब जाके ये प्रॉब्लम होती है आपको। और ये दोनों की साइड में ये दर्द आता है, फिर ये ऐसे करके। हाँ, ये यहाँ पे